हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आज हम लोगों के साथ शेयर करेंगे फिर से एक स्विचिंग चैलेंज का वीडियो। और स्विचिंग चैलेंज का वीडियो जो है मैंने बहुत सारा अपलोड किया हुआ है मेरे चैनल पे, तो जिसने भी नहीं देखा है प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके देख लीजिएगा। और वीडियो पसंद आने पे प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच जाए। साथ में लाइक कमेंट शेयर भी। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये देखिए, मैं यहाँ पर पेपर का टुकड़ा एकदम से लेके रेडी हूँ। तो हम करेंगे पेपर के टुकड़े से। तो इससे बहुत अच्छे से स्विचिंग होता है। वन, टू, थ्री, थ्री हुआ। इससे और नहीं हो रहा है। मैं दूसरा एक कागज़ का टुकड़ा लेती हूँ। होते होते नहीं हुआ। फोर, फाइव, सिक्स, 7, 7 भी हो गया।
7 तक ही हुआ और नहीं हो रहा है। और आप लोगों को पता चल गया होगा कि मेरा मतलब स्विचिंग करते करते मेरा एकदम से जो है आंखों में भी पानी आ गया और नोज ब्लोइंग भी हो गया थोड़ा करके। सो हम और ज़्यादा लॉन्ग नहीं करेंगे। अगर लॉन्ग करेंगे ना तो मेरा एकदम से ब्लोइंग एकदम से होता रहेगा। सो प्लीज़ ये छोटा सा वीडियो आप लोग एंड तक देखें और देख के एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट करें और साथ में लाइक कर दीजिएगा। और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास का बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।